बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज बात करेंगे खांसी के हवाले से। आज मौसम भी है आजकल, तो खांसी हर दूसरा बंदा इसमें मुब्तला है। तो जिन मेरे दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन लाजमी प्रेस करें ताकि मेरी हर अपलोड वीडियो मुख्तलिफ मौज़ूआत पर आप तक पहुँच सके। तो नाज़रीन, खांसी के लिए सिर्फ 3 चीज़ें बताऊँगा और बड़ा आसानी के साथ ये अवेलेबल भी हैं। तो उसमें सबसे पहले आती है काकड़ा सिंगी। आप किसी भी पंसारी से ले लें और इसको जब आप लें तो इसको जब आप तोड़ेंगे तो इसके अंदर हल्का सा जाला होता है, उस जाले को आप साफ़ कर लें। इसको अच्छी तरह अपने बारीक पीसना है। उसके बाद आपने लेना है मलट्ठी, और ये भी आप बराबर वज़न 1 तोला अगर आप काकड़ा सिंगी लेते हैं तो 1 तोले आपने मलट्ठी लेनी है। मलट्ठी को भी इसी तरीके से आपने बारीक पीस लेना है, उसका पाउडर बना लेना है। उसके बाद तीसरी चीज़ इसमें आती है पोस्त बहेड़ा, यानी कि जो बहेड़े होते हैं तिब के अंदर, ये एक अहम दवाई है बहेड़ा। तो इसके ये भी पंसार से मिल जाता है। तो इसके आपने छिलके ले लेने। अगर छिलके न भी मिले, साबुत मिल जाए तो आपने घर आकर इसके जो है वो छिलके उतार सकते हैं। तो बहेड़े के जो छिलके हैं इनको आपने तवे के ऊपर जलाना है। जब अच्छी तरीके से ये जल जाएं तो इनको बारीक पीस लेना है। तो इन तीनों चीज़ों को आप बारीक पीस कर एक शहद की मदद से इनकी एक माजून सी बना लें, एक चटनी सी बना लें। तो जब भी खांसी हो तो उसको जब आप इससे थोड़ी सी चाट लें, दिन में 3-4 दफ़ा 5 दफ़ा आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और यकीन जानिए कि 1-2 दिन के अंदर आपको इंशाल्लाह बुरी सी बुरी और सख्त से सख्त इंशाल्लाह खांसी इससे बेहतर हो जाएगी। तो लेकिन इसके साथ साथ आपको एहतियात भी करनी पड़ेगी कि इसमें बारबेक्यू, घी वाली चीज़ें, चावल का इस्तेमाल, खट्टी चीज़ें, इन सब का इस्तेमाल आपने रोकना है। तो दवा के साथ परहेज़ तो बहुत ज़रूरी होती है। तो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह अगर आप परहेज़ करेंगे तो आप ज़रूर इससे फ़ायदा हासिल करेंगे। दुआओं के साथ इजाज़त चाहूँगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।